अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू टेक कीज़ टेक। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज की वीडियो बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग होने वाली है। आज मैं आपको बताने लगा हूँ कि आप अगर न्यू यूट्यूब वीडियोस क्रिएटर हैं तो आपको कौन सी प्रॉब्लम्स आती हैं। नंबर वन पे तो भाई वॉइस प्रॉब्लम आती है। आप यानी कि बैकग्राउंड नॉइस आ रहा होता है एक तो वीडियोज़ में, और नंबर टू पे जो अभी स्टार्ट में आपके पास माइक अच्छे वाला नहीं होता या नहीं आप यूज़ करते तो वॉइस का बड़ा मसला बन रहा होता है। तो इन दोनों प्रॉब्लम्स को कैसे सॉल्व करेंगे आज की वीडियो में आपको बताने लगा हूँ एक एप्लीकेशन के बारे में, क्योंकि जो आपकी वॉइस होती है उससे लोग आपकी वीडियोस को देखते हैं, उन्हें वीडियो समझ आ रही होती है तो तब ही वो वीडियोस को देखते हैं। नंबर वन, उससे पहले मैं आपको टेस्ट करवा देता हूँ, 4 टेस्ट करवाऊँगा। जी फ्रेंड्स, अब ये जो आप वॉइस सुन रहे हैं इसमें बैकग्राउंड नॉइस आ रहा है और अभी कोई साउंड इफेक्ट मैंने ऐड नहीं किया, यानी कि नॉर्मल वॉइस है। टेस्ट नंबर टू। जी फ्रेंड्स, अब ये जो वॉइस सुन रहे हैं इसमें बैकग्राउंड नॉइस रिमूव कर दिया है जबकि वॉइस अभी नॉर्मल है। टेस्ट नंबर थ्री। जी फ्रेंड्स, अब ये जो वॉइस सुन रहे हैं इसमें बैकग्राउंड नॉइस भी रिमूव है और साउंड इफेक्ट भी मैंने ऐड कर दिया। ऐसे नहीं लग रहा कि जैसे एक स्टूडियो में बैठ के वीडियो बना रहे हैं। तो अभी आपके पास माइक नहीं है तो आप ये इफेक्ट लेके आए तो बड़ा अच्छा लगेगा। नंबर फोर टेस्ट, इसमें बैकग्राउंड नॉइस भी रिमूव है और इसके अंदर जो वॉइस आ रही है वो इफेक्ट्स के साथ है और ये डीप इफेक्ट्स मैंने कर दिए हैं, यानी कि मैंने इसकी इंटेंसिटी बढ़ा दी है। जी फ्रेंड्स, आप भी ये काम कर सकते हैं और उसके लिए एक एप्लीकेशन है, उसके बारे में मैं रिव्यू देने जा रहा हूँ। तो जल्दी से चले जाते हैं मोबाइल की स्क्रीन पे, आपने वीडियो को गौर से देखना है। जी फ्रेंड्स, इसके लिए हम चले जाएंगे कैपकट एप्लीकेशन में और ये सारे काम इसी में ही करेंगे। और इसमें बड़े अच्छे किस्म के स्टिकर्स भी ऐड होते हैं, तो मैंने इस वीडियो को ऐड किया। जी फ्रेंड्स, कैपकट में वीडियो ऐड करने के बाद आपने चले जाना है नीचे वाले ऑप्शंस में। यहाँ पे आपने इस वीडियो को एक दफ़ा सेलेक्ट कर लेना है। वीडियो को सेलेक्ट कर लिया और फिर ये आगे करते जाना है। कट आउट में तो बैकग्राउंड चेंज होता है। और आगे जाएंगे और यहाँ से जाएंगे रिड्यूस नॉइस। जी फ्रेंड्स, यहाँ पे अप्लाई कर देंगे नॉइस रिडक्शन इन प्रोग्रेस। ठीक है फ्रेंड्स, उसके बाद हम क्या करेंगे, उसके बाद इसमें वॉइस इफेक्ट्स ऐड करेंगे। इस ऑप्शन पे जाएंगे तो यहाँ पे इफ़ेक्ट्स आ गए हैं डिफरेंट किस्म के, वो आप चेक कर सकते हैं। माइक होग इफ़ेक्ट जो है वो मैं अप्लाई कर देता हूँ। फ्रेंड्स, इसको मैं रूम साइज़ करके काम ज़्यादा कर सकता हूँ। पहले जो मैं करूँगा वो कम पे होगा और फिर डीप इफ़ेक्ट्स लाने के लिए मैं रूम साइज़ ज़रा बढ़ा दूँगा। ठीक है, तो इस तरह वॉइस इफ़ेक्ट्स लेके आ सकते हैं। उसके अलावा फ्रेंड्स, मैंने आपको कहा था कि मैं स्टिकर्स के बारे में बताऊँगा कि इसमें बड़े अच्छे किस्म के स्टिकर्स भी हैं जो कि आप लगा सकते हैं। ये देखें, सब्सक्राइब वाला बटन है और ये एरोज़ हैं और पॉइंटिंग हैं और कितने अच्छी क्वालिटी के स्टिकर्स हैं। इनको इसी पे क्लिक करेंगे तो डाउनलोड हो जाएंगे। ये स्टिकर्स देखिए फ्रेंड्स, ये भी आप लगा सकते हैं। और ये देखिए, इस पर ओके कर दिया। ये एक दफ़ा क्लिक करेंगे, ये डाउनलोड तो मैंने पहले के ही किए हुए हैं ना, इसी पे लोडिंग कंप्लीट है, ओके किया। ये देखिए, ये स्टिकर आप लगा सकते हैं। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग। स्टे कनेक्टिव टेक इज टेक फॉर मोर अमेजिंग वीडियोस। बिकम अ कॉज ऑफ हैप्पीनेस फॉर समवन। स्टे ब्लेस्ड। अल्लाह हाफिज़।